नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर अर्पित जैन, स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से। और आज हमारे साथ हैं नीतू मैम। जी मैम, बताइए आपको क्या परेशानी थी? सर मुझे सर्वाइकल का प्रॉब्लम था और नी में प्रॉब्लम था। ठीक और है। बैक पेन का भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था। बैक पे ही था। जी और ये परेशानी कब से थी आपको? सर 2 इयर्स से। 2 ईयर्स से थी। जी और क्या क्या करने में आपको परेशानी आती थी? सर सबसे मतलब सर मुझे बैठने में बहुत दिक्कत हो रही थी। बैठने सिर दर्द भी था आपको, है ना? हाँ सर, थोड़ा सर में हैवीपन रहता था और गर्दन भी मतलब मूव करने में मेरे को बहुत प्रॉब्लम होती थी। कुछ ठीक है। मतलब मैं वेट भी नहीं उठा पा रही थी सर, ये इस कंडीशन थी मेरी। ठीक है। और क्या होता था? चलने में दिक्कत आती थी? चलने में है, हाँ सीढ़ियाँ पैरों चढ़ना? में हैवीनेस, कमर में बहुत दर्द रहता था मुझे। ठीक है, तो इसके लिए आपने किसको दिखाया था? कुछ नहीं सर, घर पे पहले बस मैं घर पे नॉर्मल एक्सरसाइज वगैरह यही सब कर रही थी, पर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था मुझे। अच्छा। बाकी मैंने दिखाया सर, किसी को भी नहीं था अभी तक। ठीक है। आप जैसे मेरे पास आए थे 2 साल पहले, जब आपको एक बार हाँ परेशानी आई थी तब आप आए थे। लेकिन आपका किसी वजह से ट्रीटमेंट अधूरा छूट गया था। हाँ सर, वो मेरे को थोड़ी और प्रॉब्लम हो गई थी तो उसकी वजह से मेरा ट्रीटमेंट अधूरा रह गया था। हाँ। एक ठीक है। अब जैसे आपका ट्रीटमेंट हुआ है तो अब कैसा है? जो जो परेशानी आपको सर करने में सभी आती? परेशानी मतलब मैं आलती पालती मार के बैठने लगी, अब चलने में मुझे कोई दर्द नहीं हो रहा है सर। और सर्वाइकल में भी काफ़ी फ़र्क लग रहा है मुझे, और बैक पेन तो अभी मुझे नहीं है। ठीक है। यहाँ का पता कैसे चला था आपको? सर मेरे कॉलेज में कलीग है मेरे साथ, डॉक्टर रजनी जैन, उन्होंने मुझे बताया था। ठीक क्योंकि है। वो आपके पास पहले ट्रीटमेंट ले चुकी है सर, और अच्छा। उनका काफ़ी पॉजिटिव रहा आपके। ठीक है, तो जैसा उन्होंने बोला था आपको वैसा ही पॉजिटिव मिला यहाँ पर? यस सर, और मेरा तो सर एक कॉन्फिडेंस आ गया था आपके पास आके। अच्छा। तो जी, यहाँ पे आपको कैसा लगा? ट्रीटमेंट अच्छा वगैरह लगा कैसा सर, लगा? और ट्रीटमेंट बहुत अच्छा लगा सर। सबसे बड़ी बात है कि मुझे दर्द में राहत मिली है, तो वो मेरे लिए ट्रीटमेंट बेस्ट ही रहा। ठीक है। चलो, अब आपकी एक्टिविटीज़, जैसे आपने बोला एक्टिविटीज़ आपकी जो बंद हो गई थी वो आप कर रहे हैं, कब से कर रहे हैं ये सब चीज़ें अब आप? सर मतलब मेरा 8 10 एक दिन बाद मेरे को थोड़ा सा बैठने करने में आराम आने लगा था, नहीं तो मैं ठीक बैठ है। नहीं पा रही थी। बैक पेन में थोड़ा सा फर्क लगने लगा था। ठीक है, अब आपकी एक्टिविटीज़ देखते हैं। आप जी आइए सर। यहाँ पर। पहले आप आगे झुकेंगे, पूरा इस साइड फेस कर कहाँ? लीजिए, आप इस साइड। इस साइड। हाँ, पूरा आगे झुकिए, पंजों को टच कीजिए। हाँ सर। ठीक। ये हटा दीजिए चेयर वगैरह। हम्म, पूरा हाँ आगे सर। झुकेंगे, ठीक। जी। हाँ, अब पालती बना के बैठिए आप। ठीक है। हाँ सर। अभी स्क्वेटिंग भी आप कर सकते हो। हाँ। स्क्वेटिंग भी एक बार करके दिखा दो मुझे। इसमें थोड़ा भले सा फुल दिक्कत मत है। जाइए आप। हाँ ठीक। थोड़ा सा दिक्कत आएगा बस। हाँ। ठीक। हाँ सर, मुझे सपोर्ट लेना पड़ेगा इसमें बस, बैठने है में ना, बस। उसकी प्रैक्टिस नहीं है बस इसलिए। हाँ। ठीक है। क्या आप संतुष्ट हैं ट्रीटमेंट जी से? सर, बिल्कुल। ओके, थैंक यू।